ओ माय गॉड, देखो दोस्तों यहाँ पर तो आयरन मैन की बाइक पलटी हुई है। आयरन मैन सीधा कर रहा है। चलो हम इसकी आयरन मैन की मदद करते हैं। हाँ चलो मदद करते हैं। दोस्तों मैंने सीधे कर दिया अपनी बाइक। चला आयरन मैन को यहाँ पर बिठा लेगा बाइक पे। दोस्तों आयरन मैन अपनी बाइक पे बैठ गया है। चलो आयरन मैन अपनी गाड़ी लेके जा रहा है। देखो दोस्तों ओ माय गॉड, दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर तो ऑटो रिक्शा पलटा हुआ है। यहाँ पर थेनोस पड़ा हुआ है। दोस्तों देखो थेनोस भी सारा पलटा हुआ है। हम थेनोस को यहाँ पर बिठा देते हैं। तो थेनोस तुम आराम करो, आयरन मैन ने बहुत जान है। आयरन मैन सीधा कर देगा। हाँ चलो दोस्तों हम आयरन मैन को पहले यहाँ पर सीधा करते हैं। दोस्तों आयरन मैन सीधा कर रहा है। यहाँ पर देखो माय गॉड, दोस्तों आयरन मैन ने सीधा कर दिया है। यहाँ पर ऑटो रिक्शा हमारा कितना प्यारा है। ड्राइवर भी बैठा हुआ है। यहाँ पर टैक्सी लिखा हुआ है, CNG लिखा हुआ है। हम इसे चलाते हैं। बहुत अच्छा लग रहा है। हम इसे यहाँ पर लगा लेते हैं। दोस्तों इस गमले के पास में हम इसे यहाँ पर लगा लेते हैं। तो दोस्तों आयरन मैन को इसकी बाइक को बिठाते हैं, आगे और ले चलते हैं। आयरन मैन को उड़ा के जाते हैं। चलो दोस्तों हम तो आयरन मैन की मदद से हमें एल की स्कूटरी सीधी करवा देते हैं। चलो दोस्तों करवा दो जल्दी से। तब तक आप हमारी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करवा दो। तो यहाँ पर ये आ गया, स्कूटरी खड़ी हो गई है। रेल पाई तो यहाँ पर चलो रेल पाई यहाँ पर बिठा देते हैं। रेल पाई आराम करते हैं। तो हम देखते हैं फाइटर जेट को मुड़ा कर ले जाते हैं। थैंक यू आयरन मैन। चलो मैं उड़ के चले जाता हूँ। चलो दोस्तों मुझे बिठाते हैं। अरे आयरन मैन यहाँ पर थे। अरे तुम क्या कर रहे हो? अरे तुम मुझे अरे चलो उससे कोई बात नहीं। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर पहले से गोले उड़ा रहे हैं इसकी आयरन मैन की कार में। चलो मुझे हटाते हैं। चलो हमने उसे यहाँ पर हटा दिए। अरे चलो तुम यहाँ पर ऐसे इसकी कार को यहाँ पर साइड में लगा लेते हैं और आयरन मैन को यहाँ पर बिठाते हैं। दोस्तों चलो हम इन दोनों को यहाँ पर बिठा लेते हैं। तो हम देखते हैं। अरे तुम तो भाई को मचा रहे हो। अरे मैं तो भाई नहीं मचा रहा हूँ। गाँव में कोई घुस गया है जो मार रहा हूँ। चलो कुछ घुस रहा है, ये क्यों मार रहा है? अरे सुड़ेले या हमको मारेगी। चलो भगवान